भाई लोग आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग दोस्तों ये जो आप मशीन देख पा रहे हैं दोस्तों, ये ब्रेकडाउन हो चुकी है। तो ऐसा कंडीशन पे ये खड़ा हो गया है कि अब हमको यहाँ से हटाना होगा। तो अभी तो इसका जो क्रॉस है ना वो टूट चुका है। तो क्रॉस और प्रोपेलर शाफ्ट दोनों वो टूट गया है, तो मशीन खड़ा हो गया। तो आज हम लोग इससे दूसरे JCB के थ्रू इसको टान के हटाएँगे। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं।